हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको ऑल इन वन चैनल में। मैं हूं परमेश और मैं आज आपको बताऊंगा कि अगर आपका पीसी या लैपटॉप में साउंड का प्रॉब्लम हो। कभी कभी होता है जो क्या बोलते हैं, ग्राफिक कार्ड यूज करते हैं ना, गेमर या कोई बड़ा प्रोग्राम चलाने के लिए, तो ग्राफिक कार्ड में लोग हमेशा HDMI से अपना मॉनिटर कनेक्ट करते हैं। अगर आप HDMI से अपना मॉनिटर कनेक्ट करते हो तो आपको साउंड का प्रॉब्लम, आपका मॉनिटर में साउंड है तो आपका हेडफोन में साउंड नहीं आएगा। अगर हेडफोन में साउंड है तो आपको मॉनिटर में साउंड नहीं आता है, या फिर आपको एक्सटर्नल और स्पीकर जोड़ने के बाद उसमें भी साउंड नहीं आता है। तो आप जब आपका मॉनिटर में साउंड है तो आपको HDMI निकालते हैं, तब इधर में स्पीकर या हेडफोन में साउंड आता है। इसलिए मैं आज आपको बताता हूँ, अगर आपको HDMI में साउंड नहीं चाहिए, सिर्फ पिक्चर ही चाहिए, आपको साउंड हेडफोन या स्पीकर में चाहिए, तो आप क्या करेंगे। सबसे पहले तो आप जिस कंपनी का ग्राफिक कार्ड यूज करते हैं वो आपको यहाँ पे आएगा। इसका इसका लोकेशन NVIDIA GeForce में इस कंपनी का ग्राफिक कार्ड डाला हूँ। आप दूसरा कोई डाल रहे हो तो यहाँ पर दिखाई देगा। तो आप सबसे पहले यहाँ पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये इस तरह का विंडोज आएगा। यहाँ पर आया, इस तरह का आएगा। अब यहाँ से इसका फोटो, दूसरा वगैरह वगैरह सब एडजस्ट कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पर अपना साउंड का प्रॉब्लम एडजस्ट करना है, साउंड का प्रॉब्लम। तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिए, ओपन विंडो साउंड सेटिंग। देखिए यहाँ पर अभी मेरा साउंड हेडफोन में है। अगर मुझे अपना मॉनिटर में चाहिए तो यहाँ पर जाके यहाँ सेट डिफ़ॉल्ट करूँगा तो मेरा मॉनिटर में साउंड आएगा। अगर मुझे अपना हेडफोन या एक्सटर्नल स्पीकर में साउंड चाहिए तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा सेट डिफ़ॉल्ट। अगर मैंने देखा है कई लोग, या फिर मैं भी पहले ऐसा ही, इधर में जाके मैं अप्लाई ढूंढ रहा हूँ, इधर हाईलाइट क्यों नहीं होता। दूसरे दोस्त लोग भी ऐसा है, इधर में क्लिक करके और इधर में अप्लाई हाईलाइट क्यों नहीं हो रहा है, इसलिए। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, आपको इधर में क्लिक करके आपको सेट डिफ़ॉल्ट क्लिक करना पड़ेगा, तभी ये मॉनिटर में आएगा। या आपको स्पीकर में चाहिए तो यहाँ पर क्लिक करके सेट डिफ़ॉल्ट क्लिक करना पड़ेगा, तो ऐसा आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। अगर कोई दिक्कत हो रहा है, आपको कोई साउंड का प्रॉब्लम में सेटिंग करने में कोई दिक्कत हो रहा है तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं। और मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसा वीडियो PC, लैपटॉप और मोबाइल के बारे में डालता रहता हूँ। तो धन्यवाद।